बिल्ली को देख करके दिल खुश हो गया यार। इस भाई को देख के बिल्ली को लालच दे रहा था कि वो किताब के ऊपर यानी कुरान शरीफ के ऊपर चढ़ जाए, लेकिन बिल्ली को भी पता है ये कुरान है, ये इज्जत वाली किताब है, ये अदब वाली किताब है, इसके ऊपर चढ़ा नहीं जाता बल्कि इसके होठों से चूमा जाता है। दोस्तों, जानवर को भी पता है कि कुरान का मकाम मर्तबा क्या है। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, और इस वीडियो को तमाम लोगों में शेयर कीजिएगा ताकि तमाम लोगों को पता चल जाए कि कुरान की अजमत और कुरान का अदब और एहतराम एक जानवर भी करती है।